आपके घर पर समस्या बनी हुई है, किसी के आने की या चहल पहल की आवाज आपको सुनाई देती है, घर में बच्चों को कार्य से संबंधित दिक्कत चल रही है, स्वास्थ्य में दिक्कत चल रही है, टोने टोटके से संबंधित दिक्कत है, काफी समय से दिक्कत है, बीच में ठीक हो गई थी, अब दोबारा अभी 2.5 महीने से दोबारा दिक्कत आ रही है। अब तो 4 साल जमाना, 4 साल से पहले पर ये 4 साल पहले 12 महीना ये ठीक हो गई, है, चार थोड़ा कम हो गई, मतलब ठीक तो हाँ। तो काठमांडू ले गयो। अब 2.5 महीने से ज्यादा सक्रिय हो रही है, घर में गिलास का बजना, घर में किसी गेट का खटखटाना, घर में किसी के चलने की आवाज, किसी की बोली दे के आवाज होना, इस प्रकार की आवाजें होती है। इसके अंदर चौकी बनी हुई है, किसी प्रेत बाधा का होना दर्शाया जाता है। माता जी कृपा करेगी, फायदा हो, खुद की जो दिक्कत चल रही है उसमें भी फायदा मिलेगा। आपके घर पर समस्या बनी हुई है, सेवा चल रही है, पूजा चल रही है, पितृ पूजा चल रही है, जो सेवा चल रही है वो सही है, माता जी की सेवा है वो सही है। आपके कार्य और क्षेत्र में घर में जन कल्याण हेतु कोई काम चल रहा है, उसके अंदर आपको सफलता मिलेगी। आपके घर पर रिश्ते के लिए जो कोई आता है, रिश्ता बनता नहीं है, घर के अंदर करवाई हुए की दिक्कत है, काफी समय से चल रही है, काम धंधे में दिक्कत आ रही है, हर चीज के अंदर रुकावट आ रही है, रुकावट आती नहीं है, रुकावट पैदा की जाती है। माता जी कृपा करेगी, फायदा मिलेगा 100%। घर के अंदर टोटके हुए हैं, सामने नहीं आए हैं, उसकी वजह से ये सब बंधन चल रहा है। पूजा पाठ का अब बंधन चल रहा है, पहले ठीक था, अब आपको 4 दिन के अंदर दोबारा वही माता जी का दर्शाव होगा, कृपा बनेगी। आई चीज चाहोगे और कोई नहीं चाहो, ठीक है। आपकी कुल की देवी माँ काली है, आप सच्चाई माता को मानते हैं, जो कि 2 पीढ़ी से मान रहे हो। आपके खुद के स्वास्थ्य में दिक्कत है, घर में स्वास्थ्य में दिक्कत है, घर के अंदर आपको सबसे ज्यादा गुस्सा आता है, देखो गुस्सा होगा। आप कार्य में सफलता चाहते हो, काम धंधे के अंदर बीच बिचावट में कभी कभार रुकावट आ जाती है, कभी आपकी पैसों की तरफ से आ जाती है, कभी लेबर की तरफ से आ जाती है, कभी अन्य क्रिया की वजह से आ जाती है, घबराहट रहती है, चौकी बनी हुई है, माता जी कृपा करेगी, फायदा मिलेगा। रुके हुए 2 काम है, दोनों काम जल्द पूर्ण होंगे, ठीक है।